दोस्तों, अंबानी जी की डाइनिंग टेबल की कीमत जानकर हैरान हो जाओगे, जो आज तक किसी ने नहीं खरीद पाया। दरअसल अंबानी जी अपने नए घर के लिए डाइनिंग टेबल बनवाने लकड़ी की दुकान चले जाते हैं और कहते हैं मुझे ऐसी डाइनिंग टेबल चाहिए जो आज तक कभी किसी ने ना खरीदा हो और ना ही जिंदगी में खरीद पाएगा। चाहे जितना पैसा लग जाए, मैं देने के लिए तैयार हूँ। तभी दुकानदार कहता है ठीक है। और इतना महंगा डाइनिंग टेबल बनाने के लिए बंदा सिर्फ 1 महीना सोचने में ही बिता दिया और 1 महीने बाद बंदा डाइनिंग टेबल बनाने लगता है। तो दोस्तों, इसकी कीमत और डिजाइन देखकर पूरा देश हिल गया। लेकिन एंड मिस मत करना यारों, उसे देखने से पहले दोस्तों कामयाबी चलकर नहीं आती, उसे कमाना पड़ता है दिन रात पसीना बहाकर इन बाप की तरह। तो आज इस बाप के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना और हो सके तो ये प्यारा सा इमोजी कमेंट कर देना। लेकिन फोकट में देखने वाले तुरंत यहाँ से जा सकते हैं। तो दोस्तों, ये बंदा गजब का डाइनिंग टेबल बना लेता है और इसकी कीमत 1500 करोड़ रुपए है, जो कि ये चंदन की लकड़ी से बनाई गई थी।